देखो अगर मैं मॉडल की बात करूँ तो ये R400 IC, ये मेरा बेस्ट मॉडल है 400 एम्पीयर की मशीन में। इसका रियल करंट की बात करूँ तो 380 रहता है। 8 नंबर की रॉड आप इसके अंदर 12 से 14 घंटे इजीली चला सकते हो। मेटल फ्रेम रहेगा, पूरा